हेलो अस्सलाम वालेकुम। वी आर बैकिंग विद एन अदर व्लॉग। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो हम जा रहे हैं अभी बाइक सर्विस करवाने। तो आज का व्लॉग यहाँ से स्टार्ट करते हैं, तो फिर आपको वहाँ जाके मिलते हैं। बाइक सर्विस को आने वहाँ जाके आपसे मिलते हैं फिर। चलो, सर्विस स्टेशन में पहुँच चुके हैं, तो चेक करें। तो सर्विस हो रहा है वो चेक करें। बना लूँ वीडियो। चेक करें कितना ज़्यादा प्रेशर है पाइप का, सारी मिट्टी निकल जाएगी। अब 60 लगाने वाले हैं, देखें। और चेक करें, अब सर्फ लग चुका है। चेक करें बाइक सर्विस पीछे आकर चेक करें। ये देखें, मैं आपको अभी बाइक दिखा चुका है। तो बाइक सर्विस करवा के आ चुके हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये चेक करें। ये चेक करें पीछे से। तो ये था मेरा आज का व्लॉग। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। मिलेंगे किसी नेक्स्ट व्लॉग में। तो पता नहीं किसी का कमेंट आया था कि सेइंग यस टू लिटिल ब्रदर 24 हॉर्स। तो अगर 400 सब्सक्राइबर हो गए ना, तो फिर मैं वीडियो बनाऊँगा। तो अगर आपको व्लॉग अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना है। अगर आपको व्लॉग अच्छा लगा है तो बेल आइकन को ज़रूर दबाना है। तो मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।